हेल्प पोस्ट के अंदर जो है कि लाइट वगैरह थी नहीं तो वो टाइम पे इन्होंने जब शिकायत की थी तो उसके दूसरे दिन आके यहाँ पे टोइंग जो केबल है टूचन का तो वहाँ से केबल से उन्होंने लाइट तो टेम्परेरी दे दी तो उद्घाटन के समय में भी इनको ये चीज़ सोचना चाहिए कि अगर यहाँ पे मीटर कनेक्शन नहीं है अगर उसका इंटीमेशन लेटर वगैरह नहीं दिया हुआ है तो किस तरीके से इस व्यवस्था को शुरू ही नहीं करना चाहिए था पहली बार हम लोग अंदर जाकर देखेंगे पेशेंट तो भी परेशान है डॉक्टर भी परेशान है सब गर्मी से बुरा हाल है गोवंडी पूर्व उपनगरातील सर्वात जास्त लोकसंख्या असलेली वस्ती त्यात अल्प उत्पन्न गटाचं प्रमाणही इथं जास्त आहे त्यामुळे येथील नागरिकांना आरोग्य सुविधेसाठी पालिकेचं रुग्णालयच खिशाला परवडतं पण हे गोवंडीतील कमला रमणनगर महापालिका आरोग्य केंद्र पहा प्रचंड दुरवस्था तर झालीच आहे पण दुर्दैवी गोष्ट अशी की या ठिकाणी विजेचा लपंडाव सुरू असतो आता विचार करा चक्क आरोग्य तो, तो, तो उद्घाटन के समय में भी इनको ये चीज सोचना चाहिए कि अगर यहां पे मीटर कनेक्शन नहीं है अगर उसका इंटीमेशन लेटर वगैरह नहीं दिया हुआ है तो किस तरीके से इस व्यवस्था को शुरू ही नहीं करना चाहिए था पहली बात पहले तो आपने आनंद फानंद में इस व्यवस्था को शुरू किया और व्यवस्था शुरू करने के बाद यहाँ की जो नगर पालिका है डीएमसी एमपुर विभाग में तो उनके अधिकारियों को ये सोचना चाहिए कि सबसे पहले यहाँ का जो भी जो भी फैसिलिटीज है जो उस तरीके से मतलब इसका इस्टेब्लिशमेंट लेटर है और जितनी भी प्रतिक्रिया होती है उसको सारे प्रोसीजर फॉलो करना चाहिए लेकिन इन्होंने कोई भी प्रोसीजर फॉलो नहीं किया आर्टिकल डाले थे सामने में लाइट थी नहीं लाइट एक हफ्ते से गायब थी और फिर हम लोग अंदर जाके देखेंगे पेशेंट भी परेशान है डॉक्टर भी परेशान है सब गर्मी से बुरा हाल है तो हमने आर्टिकल डाला सामने में दूसरे दिन आकर टोचर मार के गए लेकिन उसके पहले भी उसके पहले से भी लाइट नहीं है क्वेश्चन तो के जाते फिर कोई कंप्लेन होता है फिर वो आते अपना काम करके चले जाते हैं इसके लिए इसकी ज़्यादा वो ध्यान देना है कि भाई बी का फंड है बी के अंदर में हॉस्पिटल है और इसकी पूरी देखरेख होनी चाहिए पब्लिक भी परेशान ना हो क्योंकि तो और डॉक्टर भी परेशान हो मतलब तो फिर काम सही सही तरीके से होता नहीं है मिलने महतीनुसार पालिकेन मगिल कित्येक वर्षांस वीज बिल थकवैयान या रुग्णाल वीज पुरवठा खंडित कर या गैरसोयीबद्दल रुग्णांनी आवाज उठवला असता पालिकेच्या अधिकाऱ्यांकडून अरेरावीची भाषा वापरली जात असल्याची तक्रार नागरिकांनी केली आहे जर ही समस्या लवकरात लवकर सोडवली गेली नाही तर पालिकेच्या एम पूर्व वॉर्डवर आंदोलन करण्याचा इशारा देण्यात आलाय जगातील सर्वात श्रीमंत महापालिका म्हणून अभिमान बाळगणाऱ्या याच मुंबईतील एका पालिका आरोग्य केंद्राची ही कहाणी आता तरी प्रशासनाच्या निष्क्रियतेचा अंधार दूर होईल का आणि या आरोग्य केंद्राला वीज मिळेल का हे पाहावं लागेल लोकमत मुंबईसाठी मुक्ता लोंढेचा रिपोर्ट